एक चिड़िया थी। एक दिन वह तालाब में पानी पीने गई। वह पानी में गिर गई। तभी वहां एक बिल्ली आई। चिड़िया बोली, बहन मुझे यहां से निकालो। बिल्ली बोली, निकाल तो दूंगी, लेकिन मैं तुझे खाऊंगी। चिड़िया बोली, पहले मुझे निकाल, सूखा और फिर खा लेना। बिल्ली ने उसे पानी से निकाला, सूखने के लिए मैदान में रख दिया। बिल्ली पंख सूखने का इंतजार करने लगी। पंख सूखते ही चिड़िया उड़ गई। बिल्ली देखती रह गई।